हेलो फ्रेंड, मैं गणेश और आप देख रहे हो जी ई टेक्निकल। फ्रेंड, आज की वीडियो में हम डायग्राम द्वारा बात करने वाले हैं कि दो स्विच से हम एक बल्ब को कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं, यानी कि दो स्विच से हम बल्ब को कैसे तो फ्रेंड, उम्मीद है कि समझ में आया होगा कि डायग्राम द्वारा कि हम दो स्विच से एक बल्ब को या एक पंखे को कैसे कंट्रोल कर सकते हैं। तो फ्रेंड, वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल में नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। फ्रेंड, मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद फ्रेंड।